नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मैं हूँ विशाल वशिष्ठा और आप लोग देख रहे हैं हैकटैक। तो मैं आज आप लोगों के लिए ऐसी ट्रिक लेके आया हूँ जिससे आप लोग, कई बार ऐसा होता है जैसे कि आपके दोस्त आपको फ़ोन देकर जाते हैं और उसका बाहर का लॉक तो खोल कर जाते हैं, लेकिन अंदर फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सभी पे मतलब आप उसके मोबाइल के पिक्चर्स तक नहीं देख सकते। तो इस ट्रिक से आप उसके मोबाइल पे जो कुछ भी है सब देख सकते हो बिना किसी लॉक ओपन किए। तो लेट्स स्टार्ट। हमें उसके लिए जाना होगा अपने उसके मोबाइल पे क्रोम ब्राउज़र पे जाके, अगर आप लोगों ने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कीजिएगा। ओके, तो लेट्स स्टार्ट। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसके मोबाइल की नेट कनेक्शन ऑफ करनी होगी। ओके, ऑफ कर दी मैंने, और फिर न्यू टैब ओपन करनी होगी। न्यू टैब ओपन किया, फिर सर्च, यहाँ पे सर्च करना होगा FILE // SD कार्ड / नेट ऑफ कर दिया और फिर सर्च करना है। तो यहाँ पे देख लीजिए सारे उसके मोबाइल जो कुछ भी है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे DCIM पे जाके कुछ भी देख सकते हो। ओके, यहाँ पे देखिए कैमरा पे क्या क्या पिक्चर्स है, कैमरा पे क्या क्या पिक्चर्स है आप वहाँ पे देख सकते हो। देखिए यहाँ पे क्या क्या पिक्चर्स है आप लोग यहीं से देख सकते हो। ओके, देखिए अगर आप लोगों ने मेरा पहले वीडियो नहीं देखा तो वीडियो देख लीजिए। फ्री VPN कैसे कनेक्ट करिए क्या है वो मैं दिखा रहा था उस वीडियो में। तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, यहाँ से आप लोग कुछ भी देख सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक करना। आशा करता हूँ अच्छा ही लगा होगा। ये ट्रिक कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, और अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना, और अच्छा लगे तो लाइक करना, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। थैंक यू।